पहले आप पहले वाली आवाज़ सुनिए। और अब ये देखिए, ये जो चेन टेंशनर रहता है कुछ इस प्रकार रहता है, देख सकते हो ऐसा टाइप का बजाज के तरफ का। ये ये जो चेन टेंशनर का ये वाला जो दिक्कत है, ये जो हिल रहा है यहाँ पस लगता है वो, देख सकते हैं ब्लर हो गया थोड़ा। हाँ, ये यहाँ पस दिखता है। ये यहाँ पस से इंजन के अंदर टाइमिंग चेन को टाइट करके रखता है। ये ढीला होने के कारण गाड़ी का इंजन वैसे आवाज़ कर रहा था। और अब आपको सुनाता हूँ इसको चेंज करने के बाद इसकी आवाज़ कैसे आ रही है।